हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों वीडियो को चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके बाद वो पर्सन ली के ऊपर चिल्लाना स्टार्ट कर देता है और वो बोल रहा होता है, बेवकूफ कचरे कहीं के, आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा ऑर्डर ना मानने की? क्या मैंने तुम्हें बोला नहीं था कि तुम सब लोगों को टाइम पर उठना है और तुम सब टाइम से ही अपने काम को स्टार्ट कर दोगे? तो आखिर तुमने मेरे ऑर्डर को क्यों नहीं माना? अब देख क्या रहे हो, चलो जल्दी करो और वर्किंग एरिया में आ जाओ। ऐसी के साथ वो पर्सन वहाँ से चला जाता है और हम देखते हैं कि वहाँ पर जितने भी और लोग मौजूद होते हैं वो सभी वर्कर्स हैं और वो बोल रहे होते हैं, ये लड़का सच में काफी ज्यादा अनलकी है, आखिर इस जैसा कमजोर पर्सन यहाँ पर सरवाइव कैसे कर सकता है? और इसी के साथ कोई पर्सन बोलता है, हे वैन, तुम इसके बारे में क्या सोचते हो? इसके साथ सच में बहुत ही ज्यादा बुरा हुआ है। और हम देखते हैं कि वहाँ पर एक पर्सन खड़ा होता है जिसका नाम असलियत में वैन है और वो शायद इन लोगों का लीडर है। लेकिन इसी वक्त हम देखते हैं कि वहाँ पर दोबारा से वही पर्सन आ गया होता है और वो चिल्लाकर बोलता है, बेवकूफो, आखिर तुम कर क्या रहे हो? क्या तुम सभी लोग मेरे हाथों से मरना चाहते हो? चलो अब जल्दी करो और सभी लोग अपने काम पर दफा हो जाओ। और हम देखते हैं कि इस पर्सन को दोबारा से यहाँ पर देखकर वो सभी वर्कर्स काफी ज्यादा घबरा गए होते हैं और इसी के साथ वो सभी भागते हुए अपने काम पर चले जाते हैं। और हम देखते हैं कि वैन, जो कि असलियत में इन लोगों का एक खास आदमी है, उससे वो पर्सन बोल रहा होता है, वैन, इस बार की डिलीवरी में हम लोग लेट नहीं हो सकते, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन तुम्हें इन लोगों से वाइपर्स को टाइम पर रेडी करवाना होगा। ये सुनकर वैन बोल रहा होता है, सर आप फिक्र मत कीजिए, तमाम वाइपर्स टाइम पर रेडी हो जाएंगे। जिसके बाद हम देखते हैं कि ली सोच रहा होता है, पता नहीं इस फैक्ट्री में बनता क्या है, लेकिन फिर भी क्योंकि अब मैं सिर्फ यहाँ पर एक वर्कर बनकर रह गया हूँ तो मुझे भी चलकर अब अपना काम करना चाहिए। जिसके बाद हमें वर्किंग एरिया का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर काफी ज्यादा लोग काम कर रहे होते हैं और इसी के साथ हमें ली की आवाज आ रही होती है जो कि हमें बता रहा होता है, यहाँ पर जितने भी वर्कर्स मौजूद हैं इन सभी को किडनैप करके या फिर किसी इलीगल काम में फंसाकर यहाँ पर लाया गया है और यहाँ पर हम लोग जो काम कर रहे हैं वो बिल्कुल इलीगल है और गवर्नमेंट को इस बारे में बिल्कुल भी पता नहीं है। और इसी के साथ हम लोगों को जो भी खाना दिया जाता है वो बहुत ही ज्यादा कम होता है और सच में वो बहुत ही ज्यादा गंदा होता है जिसे खाने का भी मन नहीं कर रहा होता, लेकिन मजबूरी में हमें इसे खाना ही पड़ता है। लेकिन यहाँ के बहुत से वर्कर्स की हालत बहुत ही ज्यादा खराब है और उनमें से एक वर्कर मैं भी हूँ। और हम देखते हैं कि ली के हाथों में से एक बॉक्स जमीन पर गिर गया होता है और ये देखकर वहाँ का मैनेजर ली के ऊपर बहुत ही ज्यादा चिल्ला रहा होता है और वो ली को गाली देते हुए बोल रहा होता है, कचरे के ही के, क्या तू एक बॉक्स भी सही से नहीं पकड़ सकता? आखिर तुझ जैसा कचरा यहाँ पर कर क्या रहा है? तुझे तो कब से मर जाना चाहिए था। लेकिन हम ली को देखते हैं जिसकी हालत बहुत ही ज्यादा खराब होती है और वो काफी ज्यादा खांस रहा होता है और ये देखकर वो पर्सन वैन से बोल रहा होता है, हे वैन, मुझे लगता है ये गार्बेज कहीं का जल्द ही मरने वाला है, तो जब ये मर जाए तो इसकी बॉडी को कहीं पर ठिकाने लगा देना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इसकी सड़ी हुई बॉडी को मुझे हाथ लगाना पड़े। तो ये सुनकर वैन भी इसके लिए मान जाता है और ये सुनकर ली सोच रहा होता है, मुझे इस जगह पर एक वीक से ज्यादा हो चुका है और शायद मैं काफी टाइम पहले ही मर गया होता, लेकिन मैं अभी तक सर्वाइव इसलिए कर पाया हूँ क्योंकि जिस कैरेक्टर में इस वक्त मैं मौजूद हूँ मैंने इसकी विल पावर को बहुत ही ज्यादा इंक्रीज कर दिया था। और इससे वो पर्सन दोबारा से ली को किक मारते हुए बोलता है, बेवकूफ कहीं के, आखिर देख क्या रहा है, चल जल्दी कर और सामान को उठाकर यहाँ से दफाओ। और हम ली देख के वो वहाँ पर मौजूद दूसरे वर्कर्स के ऊपर भी चिल्लाता हुआ वहाँ से चला जाता है। और इसी के साथ ली सोच रहा होता है, भले ही मेरे पास एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल मैजिशियन की बॉडी है, लेकिन ये बॉडी बहुत ही ज्यादा वीक है और इस बॉडी के अंदर 1% भी माना नहीं है, जिसकी वजह से मैं किसी भी तरह के मैजिक को यूज नहीं कर सकता। लेकिन इसी के साथ ली देखता है कि उसके पास में एक डोर मौजूद होता है और वो देखता है कि कोई भी पर्सन उसकी तरफ नहीं देख रहा होता। और इसी के साथ ली सोच रहा होता है, ये एक अच्छा मौका है, मुझे अंदर चलकर देखना चाहिए कि आखिर इस फैक्ट्री के अंदर बनाया क्या जा रहा है। और हम देखते हैं कि ली उस कमरे के अंदर आ गया होता है जहाँ पर एक और दरवाजा मौजूद होता है जहाँ से काफी ज्यादा लाइट आ रही होती है। और इसे देखकर ली सोच रहा होता है, मैंने एक हफ्ते से यहाँ पर ऐसी लाइट बिल्कुल भी नहीं देखी है और ये देखने में तो ऐसा लग रहा है जैसे कि ये सूरज की रोशनी आ रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस रास्ते से मैं इस जगह से बाहर निकल सकता हूँ। लेकिन हम देखते हैं कि जब ली वहाँ पर जाकर देखता है तो वहाँ पर पहले से ही कुछ लोग मौजूद होते हैं और इसी के साथ कोई पर्सन बोल रहा होता है, ओए, क्या तुम जानते हो हम इतने दिनों से यहाँ पर काम कर रहे हैं, लेकिन हमें ये लोग बिल्कुल भी अच्छी ड्रग्स नहीं देते और हमें काफी ज्यादा चीप ड्रग्स दी जा रही है, तुम्हें नहीं लगता हमें कुछ खास टाइप की ड्रग्स भी दी जानी चाहिए? और ये सुनकर वो पर्सन बोल रहा होता है, अपनी बकवास बंद करो, अगर किसी ने इस बारे में सुन लिया तो वो तुम्हें जान से मार डालेंगे और वैसे भी कुछ दिनों में यहाँ से एक कंसाइनमेंट बाहर जाने वाली है जिसके लिए ये बहुत ही जल्दी से सामान को रेडी कर रहे हैं, क्योंकि शायद ये इस बार एक बड़ी मुकदार में इन वाइपर्स को सिटी में भेजने वाले हैं। लेकिन हम देखते हैं कि ली को इनकी बातें सुनकर कुछ भी समझ नहीं आ रही होती और वह सोच रहा होता है, आखिर ये वाइपर किस तरह की ड्रग है जो ये
ली अपने वर्कर्स को भी देते हैं और मुझे इस बारे में तो मेरे साथ काम कर रहे किसी पर्सन ने भी नहीं बताया। जिसके बाद वो पर्सन अपने पास से कोई चीज निकालता है और वो बोलता है, ओए क्या तुम जानते हो ये क्या चीज है? तो वो पर्सन बोलता है, ऑफ कोर्स मैं जानता हूँ, यही तो वो बॉडी इनहेंसर है जिसे हम लोग वाइपर कहते हैं, लेकिन ऐसा तो मुझे भी मिला था और मैंने उसे इस्तेमाल भी कर लिया है, लेकिन तुमने अभी इसे इस्तेमाल क्यों नहीं किया? लेकिन ये सुनकर वो पर्सन बोलता है, बेवकूफ, ये वो वाइपर नहीं है जो तुम समझ रहे हो, ये खास वाइपर है जिसके अंदर माना भी मौजूद है। और हम देखते कि ये सुनकर ली बहुत ही ज्यादा हैरान हो गया होता है और हम देखते कि वो दोनों वर्कर्स ही आपस में बातें कर रहे होते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि ली जब उस लिक्विड की तरफ देख रहा होता है तो अचानक से उसकी कोई पावर एक्टिवेट हो गई होती है और हम देखते हैं कि उस ट्यूब के अंदर से माना निकलकर ली की बॉडी के अंदर एब्सॉर्ब होना स्टार्ट हो जाता है, जिसे देखकर ली भी बहुत ही ज्यादा शॉक हो गया होता है और वो सोच रहा होता है, आखिर ये हो क्या रहा है? मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरी पूरी बॉडी में माना फ्लो कर रहा है और मेरी स्ट्रेंथ पहले से इंक्रीज हो गई है। और ये देखकर ली काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है और इसी के साथ हम देखते हैं कि ली अपने हाथ को सामने करता है और हम देखते हैं कि ली जिसकी बॉडी इस वक्त माना के साथ ओवरफ्लो हो रही होती है, वो बहुत ही आसानी से अपने माना को कंट्रोल कर पा रहा होता है, जिसकी वजह से ली काफी ज्यादा खुश हो गया होता है। जिसके बाद हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हम देखते हैं कि तमाम वर्कर्स अब सो चुके होते हैं, लेकिन हम ली को देखते हैं जिसने अपनी चद्दर को अपने ऊपर लिया हुआ होता है और हम देखते हैं कि ली असलियत में अपने माना को समझने की कोशिश कर रहा होता है और वो सोच रहा होता है, मेरी बॉडी के अंदर इस वक्त जितना माना मौजूद है मेरे ख्याल से इस जगह से भागने के लिए इतना माना काफी रहेगा। लेकिन असली प्रॉब्लम तो ये है कि यहाँ पर सिक्योरिटी काफी ज्यादा टाइट होती है और अगर मैं भागते हुए पकड़ा गया तो ये लोग मुझे उसी वक्त मार डालेंगे। लेकिन इसी के साथ ली को कुछ याद आता है जहाँ पर हम देखते हैं कि वो उन दोनों सिक्योरिटी गार्ड्स की बातों को याद कर रहा होता है, जहाँ पर उनमें से एक पर्सन बोल रहा होता है, वही क्या तुम जानते हो हमारा मैनेजर सभी वर्कर से इतनी जल्दी जल्दी काम क्यों करवा रहा है? तो उसका साथी बोल रहा होता है, हाँ मैं जानता हूँ, क्योंकि 2 दिन बाद मैनेजर के पास कुछ खास लोग आने वाले हैं जिन्हें वो इन वाइपर्स को देने वाला है, जिसके जरिए वो और भी ज्यादा पैसे कमा पाएगा। जिसके बाद कि मैं सोच रहा होता है अगर 2 दिन में इस मैनेजर के पास सच में कुछ लोग आने वाले तो इसका मतलब है कि जिस दिन वो लोग आएंगे उस दिन सिक्योरिटी सबसे ज्यादा लाइट होगी और सभी सिक्योरिटी गार्ड्स का ध्यान उन्हीं लोगों की तरफ होगा। लेकिन मुझे कुछ ऐसा करना होगा जिसकी वजह से ये लोग कल मुझे काम करने के लिए ना ले जाए और मुझे अकेला यहीं पर छोड़ जाए। लेकिन आखिर मैं ऐसा क्या करूं? लेकिन इसी वक्त ली को कोई आइडिया आता है और इसी के साथ हम देखते हैं कि ली अपने माना को एक्टिवेट करते हुए अपनी बॉडी के टेम्परेचर को बहुत ही ज्यादा हाई कर देता है और हम देखते हैं कि ली की हालत अब देखने में काफी ज्यादा खराब लग रही होती है और ली सोच रहा होता है इतने गर्म टेम्परेचर की वजह से इन लोगों को लगेगा कि मुझे बुखार हो गया है, जिसकी वजह से जल्दी ही मेरी डेथ होने वाली है और इसलिए हो सकता है कि ये लोग मुझे यहीं पर छोड़कर चले जाएं। जिसके बाद हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है और हम देखते हैं कि वैन उस मैनेजर के लिए वहाँ पर कुछ स्पेशल वाइपर्स को लेकर आया होता है और हम देखते हैं कि वो मैनेजर वैन से काफी ज्यादा खुश होता है और वो बोलता है, वैन तुम सच में मेरी हर बात मानते हो और इसलिए मैंने डिसाइड किया है कि अब मैं तुम्हें अपने सिक्योरिटी गार्ड्स में शामिल कर लूंगा और अब से तुम्हें इन वर्कर्स के साथ काम नहीं करना पड़ेगा। और हम देखते हैं कि वो मैनेजर उन वाइपर्स में से एक ड्रग को निकाल के वैन को दे देता है और वो बोलता है, ये एक न्यू ड्रग है, ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए एक इनाम है, तुम इसे इस्तेमाल कर सकते हो, इसकी वजह से तुम्हारी हेल्थ पहले से काफी ज्यादा अच्छी हो जाएगी। और ये सुनकर वैन उसका शुक्रिया अदा कर रहा होता है। लेकिन इसी के साथ वो मैनेजर बोलता है, हे वैन, कल यहाँ पर कुछ खास लोग आने वाले हैं जिनके साथ मुझे एक खास मीटिंग करनी है और मैं नहीं चाहता कि किसी भी वर्कर की वजह से उन लोगों के सामने कोई भी तमाशा बने, इसीलिए तुम जाकर ली को जान से मार डालो, क्योंकि वही एक ऐसा पर्सन है जो कि यहाँ पर सबसे ज्यादा वीक है। और ये सुनकर वैन भी इसके लिए मान गया होता है। जिसके बाद हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हम देखते हैं कि सभी वर्कर्स दोबारा से काम के लिए रेडी हो रहे होते हैं और कुछ लोग बोल रहे होते हैं, मेरी बॉडी में तो आज काफी ज्यादा पेन हो रही है, लेकिन क्या करें, अगर काम नहीं किया तो वो मैनेजर हमें बहुत ही ज्यादा मारेगा। लेकिन इसी वक्त कोई पर्सन बोलता है, हे दोस्तों इसे देखो, आखिर इसे क्या हुआ है? और हम देखते हैं कि ये किसी और की नहीं बल्कि ली की ही बात कर रहे होते हैं। तो ये देखकर उनमें से एक पर्सन बोलता है, ये लड़का तो काफी दिनों से बीमार था, मुझे लगता है शायद इसकी बहुत जल्दी ही डेथ होने वाली है। और एक पर्सन बोल रहा होता है, ये लड़का सच में काफी ज्यादा यंग है और शायद इसकी किस्मत बहुत ही ज्यादा बुरी है जो ये इतनी यंग एज में ही मरने वाला है। लेकिन इसी साथ हम देखते हैं कि उनमें से एक पर्सन बोल रहा होता है, ओए जब ये मर जाएगा तो इसकी बॉडी को मैं हाथ नहीं लगाने वाला, इसे तुम लोगों को ही फेंक कर आना होगा। तो ये सुनकर उसके साथ खड़ा आदमी बोलता है, अपनी बकवास बंद कर, इसके मरने के बाद इसे तू ही फेंक कर आएगा, क्योंकि मैं इसे हाथ नहीं लगाऊंगा और मैं नहीं चाहता कि इसकी बीमारी मुझे हो जाए। लेकिन इसी वक्त हम देखते हैं कि वहाँ पर वैन आ गया होता है और वो बोलता है, सब लोग अपने काम पर जाओ, इसे मैं खुद संभाल लूंगा। और वैन की बात सुनने के बाद सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। लेकिन हम ली को देखते हैं जो कि सोच रहा होता है, ये सब मेरे प्लान के अंदर तो शामिल नहीं था, आखिर यहाँ पर वैन क्या कर रहा है? मुझे कुछ भी करके आज यहीं पर रुकना होगा वरना मैं यहाँ से भाग नहीं पाऊंगा। लेकिन आखिर ये वैन यहाँ पर करने क्या आया है? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये मुझे
के मारने के बारे में सोच रहा है और इसी वक्त हम देखते हैं कि वैन ली के कंधे पर हाथ रखता है, जिसकी वजह से ली काफी ज्यादा घबरा गया होता है। लेकिन इसी वक्त हम देखते हैं कि वैन के हाथ में वही वाइपर ड्रग होती है, जिसे देखकर ली काफी ज्यादा हैरान हो गया होता है। और इसी के साथ वैन बोलता है, ये जो चीज मैं तुम्हें दे रहा हूँ इसका नाम वाइपर है। मुझे नहीं पता कि ये तुम्हारी बॉडी के ऊपर किस तरह से रिएक्ट करेगा, लेकिन मैनेजर के मुताबिक ये हमारी बॉडी को हेल्थी करने में काफी ज्यादा हेल्प करता है और हो सकता है कि इसकी वजह से तुम जल्दी ठीक हो जाओ, तो इसलिए तुम इसे इस्तेमाल कर सकते हो। और तो यहीं पर हमारी ये एपिसोड खत्म हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। थैंक यू।